أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإن من أهل الكتاب لمن يؤمن بالله وما أنزل إليكم وما أنزل إليهم خاشعين لله خاشعين لله لا يشترون بآيات الله ثمنا قليلا أولئك لهم أجرهم عند ربهم إن الله سريع الحساب صدق الله العظيم. یہ آیہ مبارکہ جو ابھی میں نے آپ کے سامنے تلاوت کی، یہ سورہ آل عمران کی آیہ نمبر 199 ہے، جس میں اللہ عز و جل ارشاد فرماتا ہے کہ بے شک اہل کتاب، بعض اہل کتاب اللہ پر ایمان لاتے ہیں اور اس پر جو تمہاری طرف نازل ہوا اور اس پر جو ان کی طرف نازل ہوا اور ان کے دل اللہ کی طرف جھکے ہوئے ہیں، بے شک اللہ جلد حساب لینے والا ہے. اب اس آیہ مبارکہ کے شان نزول کیا ہے؟ کیونکہ اس میں اہل کتاب کی اللہ تعالیٰ نے تعریف کی ہے اور ان کی ایمان لانے کی طرف بھی بات کی ہے، تو اس کی شان نزول کے متعلق امام طبری کہتے ہیں، جو متوفی ہیں 310 ہجری کے، وہ روایت کرتے ہیں کہ حضرت قتادہ بیان کرتے ہیں کہ یہ آیت جو ہے وہ نجاشی اور اس کے اصحاب کے متعلق نازل ہوئی، جو حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر ایمان لے آئے تھے. اور نجاشی کا اصل نام تھا اصحمہ، الف صاد ح میم ہ، اصحمہ. ابن جریج بیان کرتے ہیں کہ جب حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے نجاشی کی نماز جنازہ پڑھی، کیونکہ غائبانہ نماز جنازہ تھی، تو منافقین نے اس پر طعن کیا، تو پھر یہ آیت مبارکہ نازل ہوئی. اور ابن جریج سے یہ بھی روایت ہے کہ آیت حضرت عبداللہ بن سلام اور ان کے ساتھیوں کے متعلق نازل ہوئی، تو اس میں دو شان نزول جمع ہیں. اچھا، اسی طرح حضرت مجاہد رحمت اللہ علیہ بیان کرتے ہیں کہ اہل کتاب خواہ یہودی ہوں یا عیسائی، ان میں سے جو لوگ مسلمان ہو گئے تھے یہ آیت ان کے متعلق نازل ہوئی، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے اور بے شک بعض اہل کتاب اللہ پر ایمان لاتے ہیں، تو اسی لیے جو ہے وہ اس کے بارے میں یہ لکھتے ہیں. اور امام ابن جریر نے لکھا ہے کہ مجاہد کی روایت زیادہ جو ہے وہ اولا ہے. بہرحال ان تمام اقوال کو، شان نزول کو، جامع البیان کی جلد نمبر 4 صفحہ 146-147 پر جمع کیا گیا ہے. اب غائبانہ میت کی نماز جنازہ پڑھنے میں مذاہب ائمہ میں کیا اختلاف ہے کہ بھئی غائبانہ نماز جنازہ پڑھی جا سکتی ہے کہ نہیں؟ امام بخاری رحمت اللہ علیہ جو متوفی ہیں 256 ہجری کے، وہ روایت لاتے ہیں صحیح بخاری میں، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس کے راوی ہیں، وہ بیان کرتے ہیں کہ جس دن نجاشی فوت ہوا حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اس کی موت کی خبر دی گئی، آپ عیدگاہ کی طرف گئے، مسلمانوں نے صفیں باندھی اور آپ نے چار تکبیریں کہیں. حدیث یہاں پر اپنے متن کے لحاظ سے ختم ہو جاتی ہے. اچھا، امام ابو محمد حسین بن مسعود، جنہیں آپ امام بغوی کے نام سے جانتے ہیں، شافعی المسلک ہیں، آپ کی وفات 516 ہجری میں ہوئی. آپ لکھتے ہیں کہ نجاشی کافر قوم کے درمیان تھا، وہ مسلمان تھا اور کافروں سے اپنا ایمان چھپاتا تھا، اور جس جگہ وہ تھا وہاں اس کی نماز جنازہ پڑھ کر اس کا حق ادا کرنے والا کوئی نہ تھا، اس لیے حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس کی نماز جنازہ پڑھنے کا اہتمام کیا. اسی طرح جس شخص کو معلوم ہو کہ ایک مسلمان ایسی جگہ فوت ہو گیا جہاں اس کی نماز جنازہ پڑھنے والا کوئی نہیں ہے، تو اس پر اس شخص کی نماز جنازہ پڑھنا لازم ہے. اس حدیث کے فوائد سے یہ ہے کہ غائب میت کی نماز جنازہ پڑھنا جائز ہے. وہ لوگ قبلے کی طرف منہ کریں، اس شخص کے شہر کی طرف منہ نہ کریں. اکثر اہل علم کا یہی قول ہے، اور بعض ائمہ کا قول ہے کہ یہ غائب کی نماز جنازہ جائز نہیں ہے. یہ امام ابو حنیفہ اور امام مالک کا یہ مسلک ہے کہ احناف کے نزدیک اور مالکی حضرات کے نزدیک غائبانہ نماز جنازہ جو ہے وہ جائز نہیں ہے. اچھا، ان کا قول یہ ہے کہ یہ نماز حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ مخصوص ہے،
और ये कौल ज़ईफ़ है क्योंकि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अफ़ाल की इक्तिदा वाजिब है जब तक कि तख़सीस की दलील ना पाई जाए, और तख़सीस का दावा सही नहीं है क्योंकि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सिर्फ नजाशी की नमाज जनाजा नहीं पढ़ी थी बल्कि मुसलमानों ने भी आपके साथ उसकी नमाज जनाजा पढ़ी थी। तो शरह सुन्ना में इमाम बगवी का जो शाफियुल मसलक हैं, तो ऑफ कोर्स उन्होंने जब शाफियुल मसलक हैं तो उन्होंने शाफ़ी मसलक की हिमायत में ये इबारत लिखी है। तो इससे दो चीज़ें तो सामने आई कि शाफ़ी हज़रात के यहाँ गायबाना नमाज जनाजा पढ़नी जायज़ हो गई, और वो भी इस बात को जानते हैं कि अहनाफ और मालिकी हज़रात के नज़दीक जायज़ नहीं है, लेकिन शाफ़ी फुकहा के नज़दीक अहनाफ और मालिकी हज़रात का गायबाना नमाज जनाजा को हुजूर के साथ ख़ास करके तख़सीस करना, वो कहते हैं ये हुजूर के लिए खसूसियत नहीं। अच्छा, अल्लामा कमालुद्दीन मोहम्मद बिन अब्दुल वाहिद, जिन्हें आप इब्नुल हम्माम के नाम से जानते हैं, वो मुतवफ़ी 861 हिजरी के। अच्छा, जो पहले मैंने आपसे रिवायत किया ना, ये आपसे जो जिक्र किया तशरीहात इमाम बगवी की, ये शरह सुन्ना में आती हैं जिल्द नंबर 3 सफ़ा 240 पर। अब अल्लामा कमालुद्दीन क्या लिखते हैं इस ज़मन में, वो कहते हैं कि देखो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नजाशी की नमाज जनाजा इसलिए पढ़ी थी कि आपके सामने उसका तख्त लाया गया था, हत्ता कि आपने उसको देख लिया था। सो ये इस मैयत पर नमाज थी जिसको इमाम देख रहा था, और उसका नमाज उसका जो जनाजा है वो इमाम के सामने था और मुक्तदियों के सामने नहीं था, और ये इक्तदा से मानिया नहीं है क्योंकि हर चंदे के एक एहतमाल है। लेकिन इसकी तायीद इससे होती है कि हज़रत इमरान बिन अल-हसीन रदी अल्लाह तआला अन्हु बयान करते हैं कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि तुम्हारा भाई नजाशी फौत हो गया, उठो इस पर नमाज पढ़ो। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खड़े हुए और सहाबा ने आपके पीछे सब बांधी, आपने चार तकबीरें पढ़ी और वो ये गुमान नहीं करते थे कि इसका जनाजा आपके सामने था। ये सही इब्न हिब्बान की रिवायत है। अच्छा, इस हदीस में इशारा है, वो कहते हैं अल्लामा कमालुद्दीन कि इस हदीस में इशारा है कि वाकई में इनके गुमान के ख़िलाफ़ था, यानी या तो हज़रत इमरान ने हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सुन लिया था, या इनके लिए जनाजा मुनकशफ कर दिया गया था, या ये सिर्फ के नजाशी की खसूसियत थी और दूसरा कोई इसके साथ लाहक नहीं है। जैसा हज़रत खुज़ैमा बिन साबित रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की ये खसूसियत है कि इनकी शहादत दो शहादतों के बराबर है। अगर ये एतराज़ किया जाए कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दूसरे सहाबा की भी गायबाना नमाज जनाजा पढ़ी है, जैसा कि हज़रत मुआविया बिन मुआविया मुज़नी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, हज़रत जिब्राईल अलैहि सलाम तबूक में नाजिल हुए और कहा कि या रसूल अल्लाह मुआविया बिन मुआविया मुज़नी मदीने में फौत हो गए, क्या आप ये पसंद करते हैं कि आपके लिए ज़मीन समेट दी जाए और आप इसकी नमाज जनाजा पढ़ लें। आपने फरमाया हाँ, उन्होंने अपने दोनों पर ज़मीन पर मारे तो उनका तख्त उठाकर आपके सामने रख दिया गया, आपने इनकी नमाज जनाजा पढ़ी और आपके पीछे फरिश्तों की दो सफ़ें थी और हर सफ में 70,000 फरिश्ते थे। फिर वो तख्त वापस हो गया। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत जिब्राइल से पूछा कि मुआविया ने यह फजीलत किस वजह से हासिल की, उन्होंने कहा वो सूरह कुल हुवल्लाहु अहद से मोहब्बत रखते थे और आते जाते उठते बैठते हर हाल में उसको पढ़ते थे। इस हदीस को इमाम तबरानी ने हज़रत अबू उमामा से रिवायत किया, फिर मुस्नदुश शामैन में आती है, हदीस 831 अल-मुअज्जमुल कबीर में आती है, हदीस 7537, फिर इसी तरह और दीगर कुतुब हदीस में भी आती है। बहरहाल इमाम इब्न साद ने इसको तबक़ात में हज़रत अनस रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से रिवायत किया है, और इमाम वाकदी ने मगाजी में इसको रिवायत किया है कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मिंबर पर बैठे हुए थे तो आपके और शाम के दरमियान जो मंजर था वो आप पर मुनकशिफ कर दिया गया, आप सहाबा को जिहाद करते हुए देख रहे थे, तो आपने फरमाया कि जैद बिन हारसा ने झंडा लिया और वो लड़ते रहे हत्ता कि वो शहीद हो गए, फिर आपने इन पर नमाज जनाजा पढ़ी और इनके लिए दुआ की, आपने फरमाया इनके लिए इस्तग़फ़ार करो, वो जन्नत में दाखिल हो गए और वहाँ दौड़ रहे हैं, फिर जाफ़र बिन अबी तालिब रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने झंडा लिया और वो भी लड़ते लड़ते शहीद हो गए, तो फिर हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनकी नमाज जनाजा पढ़ी और उनके लिए दुआ की, आपने फरमाया इनके लिए इस्तग़फ़ार करो, वो जन्नत में दाखिल हुए हैं और अपने दो परों के साथ जहाँ चाहे जन्नत में उड़ रहे हैं दौड़ रहे हैं। तो किताबुल मगाज़ी में जिल्द नंबर 2 सफ़ा 7761 और 7062 पर ये आती है इमाम इब्न साद की तबक़ात में। अच्छा, इमाम वाकदी ने किस अल मगाज़ी में। अच्छा, इसी तरह जो है इसका जवाब फिर ये है कि देखो हमने यहाँ पे ये खसूसियत का दावा उस वक्त किया है, अहनाफ की बात कर रहा हूँ, अहनाफ के नज़दीक गायबाना नमाज जनाजा नहीं पढ़ी जाती है, तो आप में से बहुत सारे लोग जानते भी होंगे ऑलरेडी, लेकिन अब चूंकि मैं आइम्मा की बात कर रहा हूँ कि मुख्तलिफ आइम्मा के नज़दीक इसकी क्या राय है, तो शाफी हज़रात के यहाँ तो पढ़ी जाती है, तो मालिकी और अहनाफ के यहाँ नहीं पढ़ी जाती। तो उसका जवाब ये है कि देखो इस खसूसियत का दावा क्यों किया गया है कि जब उनका तख्त लाया गया हो ना वो दिखाई दिए गए हों, इलावा जी मगाज़ी में इसकी दोनों सनदें जो है ना, जो इमाम वाकदी लाते हैं ना, इसकी दोनों सनदें इसकी ज़ईफ़ हैं और ये हदीस मुरसल भी है, और तबक़ात की सनद में अला बिन यजीद ये भी ज़ईफ़ है, इमाम तबरानी की सनद में बकिया बिन वलीद
ये आन आन से रिवायत है, फिर इसको मुआन आन कहते हैं। फिर खसूसियत की दलील ये है कि देखें, आपने उन लोगों और नज्जाशी के सिवा और किसी की नमाज जनाजा नहीं पढ़ी। हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हाँ जब भी कोई इस तरह का मामला हुआ ना, तो हुजूर ने इस तरह के लिए खसूसियत यूँ फरमाई कि मुआविया के लिए पूछा ना कि भाई मुआविया ने ऐसा क्या काम किया कि जिब्राइल आप मेरे पास आए हैं और मुझे कहते हैं कि क्या आप नमाज जनाजा पढ़ना चाहते हैं। यानी कोई ऐसा ख़ास काम है, वरना और भी सहाबा शहीद हुए हैं पीछे, और भी सहाबा जो है उनका इंतकाल हुआ है, हर एक के लिए तो ये एहतमाम नहीं हुआ। तो ख़ास जो एहतमाम हो रहा है यहाँ पर एक शख्सियत के लिए, तो उसके पीछे क्या वजह है? तो यानी कि ये कोई ख़ास अमर है। और नज्जाशी के लिए फिर उलमा यही कहते हैं कि उसकी गायबाना नमाज जनाजा जो पढ़ाई गई है उसका, कि उसे हुजूर के सामने कर दिया गया था, और वो जिस मुल्क में रहता था ना वहाँ पर नमाज जनाजा से लोग वाकिफ़ थे, ना वहाँ पर कोई इस कस्म का कोई इंतज़ाम था, दूर मुल्क समंदर पार, तो नज्जाशी के सिवा और किसी के नमाज जनाजा का तो एहतमाम नहीं है। अच्छा, फिर उसके अलावा इनके मुतालिक ये तस्रीह है कि इनका जनाजा आपके सामने लाया गया था और आप उनको देख रहे थे, जबकि बहुत से सहाबा मुतअद्दिद सफ़रों में गायबाना फौत हो जाते थे, मसलन कोई हबशा में इंतकाल कर गया, कोई गजवात में, और सबसे ज़्यादा अजीज़ आपको वो 70 कारी थे जिनको तबलीग के लिए काफिर ले गए थे और उनको शहीद कर दिया था रास्ते में, लेकिन कहीं ये मनकूल नहीं है कि आपने उनमें से किसी के लिए भी नमाज जनाजा पढ़ी हो। हालाँकि सहाबा में से जो फौत हो जाते आप उसकी नमाज जनाजा पढ़ने पर बहुत ज़्यादा आप शौक था, आप डेफिनेटली चाहते कि मैं अपने साहबी पे की नमाज जनाजा पढ़ूं, हत्ता कि आपने फरमाया कि तुम में से जो शख्स भी मर जाए तो मुझे उसकी खबर दो, क्योंकि उसके ऊपर मेरी नमाज जनाजा के लिए रहमत है, इसके लिए रहमत है मेरी नमाज जनाजा पढ़ना। तो मुसनद इमाम अहमद में यह रिवायत मौजूद है, मुसनफ़ इब्ने अबी शैमा में, सुनन निसाई में, सुनन इब्ने माजा में, इसे फिर सही इब्ने हिब्बान में भी रिवायत किया गया, सुनन कुबरा में, कई कुतुब हदीस में रिवायत मौजूद है। तो बहरहाल कहने का यह मकसद है कि फुकहा के नज़दीक ये इख्तिलाफ है कि गायबाना नमाज जनाजा पढ़ी जाएगी कि नहीं। अनाफ का ये है कि वो कहते हैं गायबाना नमाज जनाजा के अनाफ कायल नहीं है, वो कहते हैं कि ये ख़ास थी नज्जाशी के लिए, और बाकी रिवायात में जिन हजरात का जिक्र किया गया है या तो वो किसी खासियत के थ्रू था, जैसा कि मुआविया बिन मुआविया मुजनी का वाकया हो गया, तो उसके अलावा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कई सहाबा कराम जो है वो फौत हुए हैं, उनमें से किसी की नमाज जनाजा नहीं पढ़ी गई। और जहाँ तक इन बाज़ रिवायतों की रिजाल का काम है का, तो उस पर भी मैंने आपसे बता दिया कि मगाजी की जो रिवायतें उसकी सनद ज़ईफ़ हैं और मुरसल है, और तबकात की सनद में जो है दौफ भी है, और फिर उसके अंदर मुआनहन वाला भी मामला है। तो बहरहाल अनाफ के नज़दीक गायबाना नमाज जनाजा नहीं है, और शाफ़ी और मालिकी हज़रात के यहाँ भी नहीं है, शाफ़ी हज़रात के यहाँ है। और ये जो आया मुबारक है इसकी शान नज़ूल से एक मुतालिक नज्जाशी है, और बाज़ के मुतालिक जो है वो ये है कि इससे अहले किताब मुराद है, चाहे वो यहूद हों या नसारा हों, और बाज़ ने कहा कि इससे अब्दुल्ला इब्ने सलाम मुराद है, लेकिन अक्सर कौल यही मिलता है कि नज्जाशी मुराद है, लेकिन बाकी अक़वाल भी मौजूद हैं। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब का बटन दबाएं, बेल के आइकॉन को प्रेस करें ताकि आपको रेगुलर नोटिफिकेशन अपडेट मिल सके, और आप हमें हमारे लाइव सेशंस में भी ज्वाइन कर सकें। वीडियो पसंद आने की सूरत में लाइक, शेयर और कमेंट करना ना भूलें।